ब्रह्म मुहूर्त में मस्जिदों से अजान की आवाज़ आती हुई, लेकिन किसी आसपास के मंदिर से अब तक घंटनाद की आवाज़ नहीं आई। कहीं सनातन परंपरा की कोई दो ऋचाएँ नहीं सुनाई पड़ी अब तक। ये विडंबना है हमारे भारत देश की। अजान की आवाज़ लगातार आ रही, देखिए बहुत ज़्यादा नहीं आ रही, अभी थोड़ी देर बाद और आएगी इससे ज़्यादा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ब्रह्म मुहूर्त।